यह है टॉमी, एक वफादार कुत्ता जिसे अपने मालिक रमेश से बहुत प्यार था। हर सुबह रमेश उसे घुमाने ले जाते थे, खाना खिलाते थे और बहुत दुलार करते थे। लेकिन एक दिन अचानक रमेश को दिल का दौरा पड़ा और वो इस दुनिया से चले गए। टॉमी कुछ नहीं समझ पाया। वो कई दिन तक रमेश के घर के बाहर बैठा रहा, शायद दरवाज़ा फिर से खुले। अब टॉमी रोज़ कब्रिस्तान जाता है, रमेश की कब्र के पास चुपचाप बैठा रहता है। ना कुछ खाता है, ना किसी से डरता है, बस उन्हें याद करता है। अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम टॉमी जैसे और जानवरों की मदद कर सकें।